Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am Dr. Shahana. Really, I am teaching you pharmacy practice. This lecture is for final year. Today we will start our disease unit. From that section, the first topic will be oncology unit. Here we will discuss the cancer. What is the mechanism? Basically, we are revising the previous pharmacology that you have learned throughout the pharmacy studies. Then we go for the pharmacotherapeutic approach. And for the final students, for the disease medicine, the book that I will cover is the Dipiro. Dipiro जो है वो मैं आपकी जो बुक है फार्माकोथेरेपी जो कोर्सेज हैं उसके पैटर्न को आपने फॉलो करते हुए अपने असाइनमेंट भी बनाने हैं Dipiro को देखते हुए, और उसी पैटर्न के हिसाब से आपने जो है उनके चैप्टर्स देख लेने हैं जो आपको असाइनमेंट मिले हैं, और उसके हिसाब से आपने फिर अपनी केस स्टडीज जो है वो कलेक्ट करनी है. वो बेसिकली आवर मेन टॉपिक इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ द केस स्टडीज रिगार्डिंग द कैंसर. एंड फॉर दैट पर्पज यू शुड रिवाइज द बेसिक इन्फॉर्मेशन ऑफ द कैंसर. सो स्टूडेंट यू हैव टू रिवाइज व्हाट इज कैंसर. यू रिमेम्बर क्या है कैंसर? कैंसर सेल्स बेसिकली डिमॉन्स्ट्रेट सेवरल टाइप्स ऑफ डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक that make them different from the normal cells, and these cells are basically identified due to their unlimited growth in which the cell cycle is no longer regulated by the normal physiological processes. Because body mein ek normal process hota hai ki cell will undergo a cell cycle, and after that those cells which don't needed by our body undergoes apoptotic process. So basically these cancer cells are those cells which are not managed, not regulated by our body. The reasons are various, and mainly there is a genetic alterations lead to the production of the several multiple oncogenes. Furthermore, there is the suppression of the various tumor suppressor genes. We have a normal balance physiological process in which there are different types of processes, different types of genes which are suppressing the tumors. However, in cancer cells, these tumor suppressing genes are not performing their function accurately. As a result of this, due to no strict regulation, नॉर्मल सेल्स आर कन्वर्टेड इन टू दी कैंसर सेल्स. यही एक आम इंसान के साथ भी होता है कि अगर उसकी सेल्स को हम स्ट्रिक्टली रेगुलेटेड नहीं करेंगे तो फिर वो मौसम के लिए बुरा बन जाएगा. तो सेम विद दैट केस ऑफ दी कैंसर. ड्यू टू दिस अनकंट्रोल ऑफ दी नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस द सेल्स अंडरगोस दीज कैंसर सेल्स अंडरगो मल्टीपल सेल डिवीजन बाय विच देयर साइज इज दे बिकम आर ट्यूमरस. And the size of the tumor is increasing exponentially. Exponentially means ke bahut hi tezi se abrupt usme increase ho raha hai. They also resist the apoptosis process, and furthermore if they invade to the near blood vessels, they may invade to the near local tissues, and they also can spread from one side to the distant side through the blood or any other lymphatic vessels. They have different types of characteristics, and they mainly undergo a carcinogenic process, which is a multi-step process. By the process of carcinogenesis, cancer cells can stimulate their own growth. They have certain ability to resist inhibitory signals, which are the process of the apoptosis. Due to this, they avoid programmed cell death. And they can grow new blood vessel within themselves. जिसकी वजह से the process is called as angiogenesis. जब cells बन रहे हैं उनको भी blood की जरूरत है, हर cells को nutrition की जरूरत है, तो वो अपने अंदर new blood vessels को produce कर सकते हैं. They can invade local tissues, and side by side they also spread to the distant sites. During this course we will learn the screening program, how the screening of the person can be done to detect the cancers, especially in the condition where there is no symptom, that is in asymptomatic people. They are more at a risk of specific type of cancer.
we should know the diagnosis and the different types of stage of the cancer to manage or to get the proper treatment goals and to select the most appropriate anti-cancer therapy. So for the screening, mainly the screening is done to determine the type of the stage of the cancer. We should know different types of the cancer. And lastly, we will discuss the treatment goals. What are the treatment goals? That may be either the cure of the cancer, or there may be a control of the cancer, or it may be only the palliation treatment. That is, we have to reduce only the symptoms due to the diversification of the cancer. The therapy basically includes different types of a combination, either surgery and radiation, along with the use of the systemic anti-cancer agents. The most important thing is that most of the time, the anti-cancer regimens are there, which are mainly given by IV route, or maybe certain drugs which can be given through the oral route. However, systemic chemotherapy is mainly concerned कि हमें वो देखना है कि किस तरह जो है कैंसर जो है chemotherapy जो है वो basically inhibits the cancer growth and it either kill the rapidly proliferating cells or either inhibit their cells proliferation. Here either a cell cycle fail specific, targeting a specific type of the cell cycle, or they may be a cell cycle phase non-specific and they are mainly targeting all types of proliferating cells regardless of their place in the cell cycle. So for that purpose, we should also revise the cell cycle. However, if we compare both types of chemotherapeutic drugs, then cell cycle specific chemotherapy is generally more given frequently as compared to the other non-cell cycle specific chemotherapeutic regimens. These cell cycle specific chemotherapeutic agents basically administer through the continuous infusion, while non-specific cell cycle chemotherapy regimens are usually given as a single dose. Moreover, we have certain targeted drugs, and they are basically small molecular weight drugs that inhibits either the enzymes or kinases that are responsible for the production or activation of different types of protein required for the intracellular signaling of the cancerous cells. Some targeted drugs are the drugs that they are correcting the dysregulation of the signaling pathway which was the main cause of the cancer. So there are certain types of targeted drugs also available that we will discuss in the ongoing lectures. You should remember that normally the division of normal cell is under control, as we have discussed it, and new cells are only formed where there is a need for the growth purpose or if there is a need of the replacement of the dead one. For example, we have the red blood cells, and the lifespan of red blood cell is up to 120 days. And after 120 days, what will happen? That older cell will be degraded, will be die, will be gone through the apoptosis process, and then these older cells ki jo fragments hai wo har jagah jaake jo bhi uske parts hai jo bhi organ responsible hai usme jaake wo badh jayenge, distribute ho jayenge jo uske andar jo components hai cell ke, and then dobara jo bone marrow hai wo activate hoga, किडनी जो है वो एरिथ्रोपोइटिन रिलीज करेगा, और उसके बाद न्यूरल सेल्स जो है वो आरबीसी के हर जो है वो प्रोड्यूस हो जाएंगे, और ये डे वन से हो रहा होता है कि बैलेंस करके हर दिन आपकी जो है वो एरिथ्रोपोइसिस भी हो रही होती है और डी जनरेशन भी हो रही होती है. तो एपोप्टोसिस के जरिए सेल्स है वो दे आर अंडर कंट्रोल. तो कौन कौन से सेल है जो की बहुत ज्यादा जहाँ पे ग्रोथ हो रही है, दीज आर दी सेल्स ऑफ दी बोन मैरो, हेयर, नेल और ब्लड, इस तरह के सेल्स है स्किन जहाँ पे जो ग्रोथ है और न्यूरल सेल फॉर्मेशन जो है वो बहुत ज्यादा हो रही है. इन केस ऑफ कैंसर सेल्स, द सेल्स आर कंटिन्यूसली डिवाइडिंग एंड दे आर आउट ऑफ कंट्रोल, एंड बेसिकली दे प्रोड्यूस अ बर्डन ऑन द नॉर्मल सेल्स एंड दे बिकम इन अ कंडीशन दैट वी कैन से कि दे आर क्राउड आउट टूगेदर, एंड हाउएवर दे आर नॉट फंक्शनली
स्किल्ड पर्सन, यानी ये स्किल्ड नहीं है एंड दे आर प्रोड्यूसिंग द फंक्शन एबनॉर्मली, जो अपना काम कर रहे हैं ये वो गलत परफॉर्म कर रहे हैं, नॉर्मल सेल्स का जो फंक्शन है उसको परफॉर्म नहीं कर रहे एंड दे कैन ऑल्सो डिस्ट्रॉय द करेक्ट फंक्शन ऑफ द मेजर ऑर्गन। ठीक है, तो बेसिकली ये जो पूरे बॉडी की जो फिजियोलॉजी है उसको डिस्टर्ब कर देते हैं। वेरी सिंपल, वी हैव टू टाइप्स ऑफ द कैंसर्स, वन इज द बिनाइन वन एंड सेकेंड वन इज द मैलिग्नेंट वन। एज द नेम इंडिकेटेड, बिनाइन ट्यूमर्स आर दोज ट्यूमर्स विच कैन नॉट स्प्रेड फ्रॉम दियर साइट ऑफ ओरिजिन, दे विल रिटेन दियर ओरिजिनल साइट एंड फर्दर मोर दे जस्ट बिल्ड अप एंड दे कैन क्राउड आउट, दे कैन सराउंड द सेल्स, उसका साइज बढ़ता चला जाएगा। हाउएवर द ग्रोथ ऑफ द सेल्स एंड द मल्टीप्लीकेशन ऑफ द सेल्स इज नॉट एज क्विक एज इन केस ऑफ मैलिग्नेंट ट्यूमर्स, स्पीड उसकी स्लो है और बिनाइन है, जहां होंगे स्टार्ट होंगे वहीं रहेंगे, इन्वेड यूजली नहीं करते, मेटास्टेसिस नहीं होंगे, उसी जगह पे साइज बढ़ता चला जाएगा एंड ग्रोथ जो है वो इतनी ज्यादा क्विक नहीं है जितनी की मैलिग्नेंट ट्यूमर्स में हम ऑब्जर्व करेंगे। तो बिनाइन ट्यूमर्स जो है वो अगर फॉरन उसका ट्रीटमेंट ना भी किया जाए तो वो मैनेज आराम से हो जाते हैं। अब अगर मैलिग्नेंट ट्यूमर्स आर दोज ट्यूमर्स दैट कैन स्प्रेड फ्रॉम देयर ओरिजिनल साइट एंड दे आर वेरी डेंजरस टाइप ऑफ द कैंसर, ये प्रोड्यूस आर सेकेंडरी ट्यूमर्स। फॉर एग्जाम्पल, ये अगर ब्रेस्ट कैंसर है और वो इन्वेड हो गया है तो वो फिर जो है वो बोन मैरो का कैंसर या ल्यूकीमिया कर सकता है, लिम्फोमा कर सकता है, सेकेंडरी कैंसर जो है वो कॉज कर सकता है एंड दे इंटरफेयर विद द नेबरिंग सेल्स, अपने पड़ोसों को भी तंग करेगा एंड कैन ब्लॉक द ब्लड वेसल्स, उनका खाना, उनकी न्यूट्रिशन, उनकी रिक्वायरमेंट सारी के खुद ले लेंगे और जो उनके फंक्शंस थे वो परफॉर्म नहीं करेंगे, सारा जो ग्रोथ बर्डन है वो उनका जो है वो कैंसर की तरफ जो है मैलिग्नेंसी की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। बेसिकली दे आर फाइटिंग फॉर द न्यूट्रिशन एंड दे आर बेसिकली अंडरगोइंग द रैपिड ग्रोथ, रैपिड डिवीजन ऑफ द सेल्स। तो क्या फायदा है कि ये बहुत तेजी से इनको न्यूट्रिशन चाहिए, दे नीड अ ह्यूज अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन टू सस्टेन द रैपिड ग्रोथ एंड द डिवीजन ऑफ द सेल्स। तो दे आर दीज सेकेंडरी ट्यूमर्स आर बेसिकली डिप्राइव द पेशेंट एंड देयर इनिशियल नीड्स ऑफ दी, जो भी उसकी नीड्स है उसको जो पूरी बॉडी है वो शिफ्ट हो जाएगी टूवर्ड द ग्रोथ ऑफ द कैंसर सेल्स। टू टॉक अबाउट द समरी कि व्हाट आर द फैक्टर्स दैट कॉजिंग द कैंसर, द वन आंसर इज द न्यू द डेवलपमेंट ऑफ द म्यूटेशंस एंड द फैक्टर विच ब्रिंग्स अबाउट अ म्यूटेशन इज कॉल्ड अ म्यूटाजेन एंड म्यूटाजेन इज अ सब्सटेंस विच इज म्यूटाजेनिक इन नेचर एंड दीज सब्सटेंसेस हैव एबिलिटी टू ऑल्टर द डीएनए मटीरियल ऑफ द नॉर्मल सेल्स एंड दीज डीएनए मटीरियल म्यूटेशन विल कम अप विल शोन इन द ग्रोथ साइकिल। जब वो सेल रेप्लिकेट होगा तो उसका जो जेनेटिकल मटीरियल है उसमें म्यूटेशन हो जाएगी, कैसे म्यूटेशन हो जाएगी वो हम अभी डिस्कस करेंगे। तो दिस पॉइंट दिस मे बी पॉइंट म्यूटेशन एंड देयर मे बी अ मल्टीपल म्यूटेशन इन डीएनए सिक्वेंसिंग, देन दिस डीएनए सिक्वेंसिंग में हमारे पास जो है वो म्यूटाजेनिक हो जाएगा तो द सब्सटेंस लीड टू द प्रोडक्शन ऑफ द कैंसर एंड व्हेन इट इज अ म्यूटाजेनिक एंड दिस म्यूटाजेनिक सब्सटेंस कॉज द कैंसर देन इट इज कॉल्ड एज द कार्सिनोजेनिक। आपने बहुत सारी अब जो टर्मिनोलॉजी है अब आपको ये पता होगा कि देयर आर सेवरल ड्रग्स दैट आर कार्सिनोजेनिक, दोज ड्रग्स दोज सब्सटेंसेस विच आर कार्सिनोजेनिक वी शुड ऑल्सो डिस्कस इन द सेम कोर्स। सो सम म्यूटाजेंस आर नॉन कार्सिनोजेनिक एंड सम म्यूटाजेंस आर कार्सिनोजेनिक, वी आर मेन कंसर्न आर दोज म्यूटाजेंस विच आर कार्सिनोजेनिक इन नेचर। नाउ द एपिडेमियोलॉजी ऑफ द कैंसर एंड द डेमोग्राफिक्स ऑफ द पेशेंट, व्हाट इज एपिडेमियोलॉजी यू रिमेम्बर, क्या होती है एपिडेमियोलॉजी, इट इज द स्टडी ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिफरेंट हेल्थ रिलेटेड इश्यूज और इवन इन द स्पेसिफिक पॉपुलेशन। हम जो बुक कंसर्न करें इट इज एन इंटरनेशनल बुक एंड मेनली दे आर फोकसिंग ऑन द यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, दे आर नॉट कंसर्न विद द एशियन, दे आर नॉट कंसर्न विद द पाकिस्तान। तो पहले हम देख लेते कि दुनिया में क्या हो रहा है, व्हाट आर हैपनिंग इन द वर्ल्ड एंड देन आफ्टर दैट हम रिसर्च आर्टिकल चेक करेंगे कि व्हाट इज गोइंग ऑन इन द पाकिस्तान। ईच स्टूडेंट शुड चेक इट फॉर द पाकिस्तान, व्हाट आर द वेरिएबल्स, व्हाट टाइप ऑफ कैंसर्स आर प्रेजेंट इन पाकिस्तान, तो पाकिस्तान बिकॉज यू आर डीलिंग विद द केस स्टडी इन आवर लैब, जो हमारी लैब है
उसमें हम केस स्टडीज डील करेंगे. तो मेनली वी आर कंसर्न विद द पाकिस्तान के पाकिस्तान में कौन से कैंसर जो है वो ज्यादा स्प्रेड है. सो द गिवन स्लाइड शोज दैट द कैंसर इन द यूनाइटेड स्टेट एंड अमंग देम द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ कैंसर आर ब्रेस्ट कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर, लंग कैंसर, कोलोन कैंसर, लिम्फोमास, मेलानोमास. These are most common type of the cancers. And then lastly leukemias. So, हम भी basically हमारा focus भी यही वाले cancers हैं. While those cancers which are the cancers basically these are melanoma के बाद जितने cancers नीचे mention है they are mostly secondary cancers except pancreas. जितने भी बाकी नीचे cancers दिए हुए they are secondary cancers जो कि प्राइमरी कैंसर जो था उसकी मेटास्टेसिस की वजह से दूसरे ऑर्गन के अंदर जो है वो कैंसर जो है वो प्रोड्यूस हो गया. व्हाट इज सेल साइकिल, बीपी वी विल रिवाइज इट. सेल साइकिल क्या होती है, देयर आर मेन थ्री स्टेजेस इन द सेल डिवीजन. जब भी सेल जो है वो डिवाइड होगा तो क्या होता है कि डीएनए मटीरियल जो है वो रेप्लिकेट होता है एंड इन अ माइटोटिक फेज एम डीएनए मटीरियल इज बाइफर्केट इनिशियली एंड देन दिस डीएनए मटीरियल इज देन कन्वर्टेड इन टू द होल टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल फ्रॉम द सेम सेल. इन अ माइटोटिक फेज देयर इज अ डिवीजन ऑफ अ सेल ऑफ इनिशियली ऑफ द डीएनए एंड देन द होल सेल विल बी बाइफर्केटेड. हाउएवर बिफोर ऑफ दिस फेज देयर आर सेवरल टाइप ऑफ फेजेस दैट आर G1 फेज. Then we have S phase and then we have G2 phase. What are these phases? Basically, these are those phases which shows the preparation of the cell to bifurcate. उसके लिए जो जो substance हमें चाहिए वो तमाम की तमाम चीजें जो है हमें required है for a cell. Cell को हमें cell की एक requirement है तो वो जो हमें मिलती है वो remaining जो rest of the interphase के जो phases है उसमें वो जो है वो synthesis होती है. There are series of events in which the normal cell and the cancer cell both will undergo the cell cycles and divide and make a new cells. And this process is strictly regulated by the either oncogene and either by the tumor suppressor genes. Both have the dual effect. Oncogenes have a stimulatory effect and suppressor gene has a inhibitory effect on the signal of the cells. ठीक है, फार्मेसी प्रैक्टिस में आपके कोई सेल साइकिल नहीं पूछेगा कि सेल साइकिल क्या होती है. हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं इस पर, बिकॉज जब हम थेरेपी डिस्कस करेंगे तो हम वहां डिस्कस करेंगे कि सेल साइकिल स्पेसिफिक कौन सी ड्रग्स हैं और नॉन सेल साइकिल स्पेसिफिक कौन सी ड्रग्स हैं. उसके हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो उसकी फिर हम एफिकेसी डिस्कस करेंगे. हमारे लिए बस मेन कंसर्न इतना है कि हम सेल साइकिल इसलिए समझ रहे हैं. इट इज मेनली have five phases. It involves five phases. First phase is the DNA replication, which is called as the synthesis phase. This, you can see कि यहाँ पे DNA replication का phase है जो कि show हो रहा है S phase. And it has a cell division phase, which is a M phase. आप देख सकते हैं इसमें कि cell division का जो phase है यहाँ पे mitotic phase, which is called as mitotic phase. यानी दो main phase है, एक है DNA replication और एक है mitotic phase. टोटल फाइव फेजेस हैं. देयर आर टू रेस्टिंग फेसेस G1 एंड G2. हमेशा याद रखें कि G1 एंड G2 दे आर रेस्टिंग फेसेस. वहां पे सिंथेसिस हो रही है किसी खास चीज की, वो हम डिस्कस करेंगे. एंड देन वी हैव अ नॉन डिवाइडिंग स्टेट विच इज कॉल्ड एज G0 स्टेट. यहाँ पे जो है वो बिल्कुल जो है कोई डिविजन नहीं होगी. इट इज कॉल्ड एज G0 फेस. वी आर नॉट टॉकिंग विद दी सेवरल टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स और जो जो उसके अंदर सिग्नल ट्रांजेक्शन मैकेनिज्म हो रहे हैं वो हम डिस्कस नहीं कर रहे. इसीलिए द सेल वॉज इन G0 स्टेट. G0 स्टेट से जब वो बॉडी को नीड होगी कि ग्रोथ हो, सेल में कोई तब्दीली हो, कोई नीड ऑफ मोर सेल्स एन जी फ्रॉम द G0 फेज द सेल गोज इन टू द G1 फेज विच इज द फर्स्ट रेस्टिंग फेज. एंड इन दिस रेस्टिंग फेज विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज इंटरफेज द सेल ग्रो इन साइज एंड दे डिसाइड टू कमिट टू द सेल साइकिल और रिमेन इन अ रेस्टिंग स्टेट. यहाँ पे G1 में आके ये सोचेंगे कि मैं या तो डिवाइड हूँ या फिर मैं दोबारा रेस्टिंग स्टेट में चला जाऊँ. देयर इज अ नीड और देयर इज नो नीड. इफ द सेल इज नॉर्मल द सेल विल मूव इन टू द S फेज टू सिंथेसाइज इज DNA. यानी जब शुरू में जब है रेस्टिंग फेज से यहाँ पे सेल जो है वो सब्सटेंसेस जो है वो गैदर करेगा एंड देन दे अंडरगो दी डीएनए रेप्लिकेशन प्रोसेस. व्हाट आर दी चेक पॉइंट्स, देयर आर
4 चेक पॉइंट्स एग्जिस्ट इन दिस सेल साइकिल. कौन कौन से पॉइंट्स हैं जहां पे जो ग्रोथ है वो कंट्रोल हो सकती है. इट इज इम्पोर्टेंट कि हर फेज दूसरे फेज में जाने के लिए देयर आर सर्टेन चेक पॉइंट्स. ये चेक होगा तो फिर वो आगे प्रोसीड करेगा. द सेल विल नॉट प्रोसीड टू द नेक्स्ट स्टेप अनलेस एंड अंटिल द रिक्वायरमेंट फॉर द करंट फेजेस आर मेट. सो देयर आर सेवन टाइप ऑफ कॉम्प्लेक्सेस ऑफ साइक्लिन एंड देयर मे बी आरसीडीके रेगुलेटिंग पॉइंट्स. We are not going in detail what are these. There are certain transcription factors like E to F that controls the restriction site, and they are mainly the target sites to stop the cells. अगर कोई problem होगी तो वो फिर वो रोक सकते हैं. The main point is that the protein within the cell controls the cell cycle. Cell के अंदर ही हमारे पास चेक पॉइंट्स हैं और वो चेक पॉइंट्स बेसिकली कहाँ कहाँ है. G1 पर है चेक पॉइंट, G2 पर है और माइटोसिस के ऊपर है. ये जो चेक पॉइंट्स हैं दीज आर मेनली रेस्पॉन्सिबल फॉर दी डिफरेंट टाइप ऑफ साइक्लिन्स एंड काइनेसेस. वी हैव डिस्कस्ड कि ये हमारे पास दिस इज द प्राइमरी चेक पॉइंट. ये प्राइमरी चेक पॉइंट है कि हर सेल अपने आप को चेक कर रहा है कि हर चीज ठीक है. इसके ऊपर एक इन्वेस्टिगेटर रखा हुआ है. दीज आर प्रोटीन्स विद इन द सेल्स. हाउएवर देयर आर एक्सटर्नल डिपेंड मैकेनिज्म एज वेल टू चेक द मैकेनिज्म फॉर द सेल ग्रोथ. ये बिल्कुल समझ ली कि एक ऑडिट है, एक ऑडिट का सिस्टम है कि एक हम अपने आप को भी खुद मॉनिटर कर रहे हैं और बाहर वाला भी हमें मॉनिटर कर रहा है. एंड द सेकेंडरी डिफेंस मैकेनिज्म इज बेसिकली द एपोप्टोसिस एंड द सेलुलर सिक्वेंसिंग विच इज कम अंडर द एजिंग. दिस इज अ नॉर्मल मैकेनिज्म दैट लीड टू द टिश्यू होम्योस्टेसिस. टिश्यू का जो होम्योस्टेसिस का मैकेनिज्म है, यानी एक सेल के लेवल पर है, एक टिश्यू के लेवल पर है. एंड दीज प्रोसेस बेसिकली रेगुलेटेड बाई दी ऑन्कोजीन्स एंड ट्यूमर सप्रेसर जीन्स. बहुत से अगर कंट्रोल हो रहा है, वी हैव ट्यूमर सप्रेसर जीन्स एंड दे आर साइटोटॉक्सिक. देयर ओवर एक्सप्रेशन में लीड टू दी आइदर कैंसर. अगर हमारे पास ऑन्कोजीन्स जो है वो ओवर एक्सप्रेस हो जाएंगी तो देयर मे बी अ कैंसर. ठीक है. और यूजली हमारे पास ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स जो होते हैं वो ओवर एक्सप्रेशन ऑफ दीज डिफेंस मैकेनिज्म है. अगर ये डिफेंस मैकेनिज्म जो है वो ओवर एक्सप्रेस हो जाएंगे तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हो जाएंगे. अपनी ही बॉडी के नॉर्मल सेल्स के खिलाफ जो है वो काम करना शुरू हो जाएंगे. बोथ शुड बी बैलेंस. अनदर प्रॉब्लम रिगार्डिंग द डिफेंस मैकेनिज्म दैट देयर इज अ इन्वेजन ऑफ द कैंसर सेल्स एंड दिस बेसिकली लीड टू द पुअर प्रोग्नोसिस एंड शॉर्टन द सर्वाइवल ऑफ द पेशेंट. इसमें बहुत बड़ा मसला होता है कि अगर खासतौर पर सेकेंडरी कैंसर होते हैं हमारे पास इस तरह के, उसमें प्रोग्नोसिस नहीं हो पाती एंड द कैंसर सेल्स इन्वेड एंड इन्वेड टू द एडजेसेंट टिश्यू एंड दे आर मेटास्टेसाइज टू द डिस्टेंट साइज either by the hematogenous or the lymphatic spread and they are resulting in a metastatic lesion. For example, we have the breast cancer. Bahut hi quickly metastasize ho jata hai, rapidly proliferating him. Or prostate cancer hai, wo bahut hi commonly metastasize ho jayega to the bone and colon. It also disseminated to the cerebrospinal fluid, to the trans-abdominal spread to in the peritoneal cavity. ठीक है, बहुत ही dangerous condition है ये कि फिर patient जो है वो control नहीं हो सकता. patient के symptoms जो है वो control नहीं हो सकते. Then we have to go for the palliative treatment only. As you know that cancer cell lines are available and there are certain cells जब हम उनको body जब हम fine needle aspiration के जरिए उनका sample collect करते हैं through the biopsy and autopsy, then they are we can evaluate the cells outside the blood, outside the body. And अगर हम उसके इसके effect देखें तो normal cells divide only when they are attached to the cells. अगर हम इसके ये देखें, एक नजर ये देखें, it's so interesting कि we have the cells that are attached to the surface of the cells. Then we are providing the certain types of mutations and if we scrap the cells then they are rapidly dividing. ये शो करता है नॉर्मली बॉडी में, हमारे बॉडी के अंदर भी इस तरह हो रहा है कि हम जो सेल्स जो डाई हो रहे हैं, दे हैव टू बी रिप्लेस. इफ यू प्रोवाइड ग्रोथ फैक्टर्स और प्रोटीन्स दे स्टिमुलेट फर्दर सेल डिविजन. और फिर हमारे पास मल्टीपल लेयर्स जो है वो होंगी. इनिशियली सिंगल लेयर होगी, दैट विल बी स्टॉप after the division. However, when it will stop when we are providing more nutrients and additional nutrients to stimulate their further growth. So we can
say that cancer cells have abnormal cell cycles and they are dividing excessively and they form tumors. The tumors may be benign and the tumor may be metastatic. This is all about the general introduction of the cancer. The next topic that I will cover will be the development of the cancer. उसका mechanism क्या है, what are the oncogenes, वो किस तरह body के अंदर काम करती है, briefly हम उसको देख लेते हैं. Thank you.